Okay, बेटा. So what we are going to discuss with you in this presentation, we are going to describe you that on 8th March, our Honorable Prime Minister, he has announced this month, September month, to celebrate as a Poshan Abhiyan or Poshan month in our country. ठीक है, so what do you mean by this Poshan Abhiyan? So Poshan Abhiyan is a multi-ministerial convergence mission. And what is the vision of this mission is to ensure attainment of malnutrition free India by 2022. ठीक है, what Prime Minister has decided कि we have to free our country from any kind of malnutrition and we have to achieve this goal by 2022. So earlier this Poshan Abhiyan is known by the name National Nutrition Mission. And it was launched by Prime Minister Mr. Modi ji on the occasion of International Women's Day on 8th March 2018. So September month is to be celebrated as Rashtriya Poshan Maah. ठीक है बेटे, पोषण अभियान जन आंदोलन में आपको क्या बताया गया है कि हमने इंडिया जो है उसको कैसे माल न्यूट्रिशन से फ्री करना है. तो ऑल ऑफ यू नो वेरी वेल दैट अप टू दिस ईयर, ठीक है, सो वी हैव celebrated so many days as our independent days, but after so many years after independence we are not still achieve the goal of freeing up our country from malnutrition. ठीक है, तो for मतलब fulfilling the aim our country has introduced this mission which is known as Poshan Abhiyan Jan Andolan. So what is the aims or objectives which our government want to achieve through this mission? So usme usne bataya aapko ki reduction in the undernutrition. There are so many people who are still living in our country below poverty line and the food is not available to the children of these people. So main aim of this national nutrition mission is reduction in undernutrition. ठीक है, जिन भी लोगों को food available नहीं है, जो poverty line से नीचे रह रहे हैं, उनको food available करवाना है. ठीक है, अनदर थिंग इज एलिमिनेशन ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज, एज सफिशिएंट अमाउंट ऑफ फूड इज नॉट अवेलेबल टू दीस पीपल्स बिकॉज दे आर वेरी पुअर पीपल्स. तो इसलिए वो कहते हैं कि इस मिशन का एक और ऑब्जेक्टिव है कि माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज जो है लोगों के बीच में, ठीक है, चाहे वो आयरन की डेफिशिएंसी है, आयोडीन की है, विटामिन ए की है, तो ये सारी डेफिशिएंसीज जो इनको एलिमिनेट करना है कंट्री में. ठीक है, कोई भी क्रॉनिक एनर्जी डेफिशिएंसीज एंड दैट शुड आल्सो बी एलिमिनेटेड. ठीक है, इन एडिशन टू दिस द अनदर एम ऑफ द मिशन इज कि इम्प्लीमेंट द नेशनल न्यूट्रिशन पॉलिसी. देर आर सर्टेन गाइडलाइंस विच आर गिवन अंडर दिस नेशनल न्यूट्रिशन पॉलिसीज. और इसके अलावा कहते हैं कि वी शुड मेक द पीपल अवेयर अबाउट द न्यूट्रिशन एजुकेशन, दैट वॉट काइंड ऑफ न्यूट्रिशन दे शुड टेक एंड हाउ दे कैन ओवरकम फ्रॉम दोज डिजीजेस which are generally exist because of undernutrition. ठीक है, इसके अंडर जो है एक और जो गोल जो गवर्नमेंट ने अचीव करना चाहा है, दैट इज द मिड डे मील स्कीम. यू हैव हर्ड अबाउट दिस स्कीम, इट इज जनरली देयर इन द गवर्नमेंट स्कूल्स. ठीक है, मिड डे मील स्कीम के अंदर गवर्नमेंट स्कूल्स में ऐसे स्टूडेंट्स जो कि पॉवर्टी लाइन से बिलो हैं, जिनकी फैमिलीज, उनको जो है लंच जो है प्रोवाइड किया जाता है ताकि स्टूडेंट्स जो हैं एटलीस्ट वन और टू टाइम्स जो है हमें प्रॉपर मील मिल सके. एंड अनदर वन वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव विच वी वांट टू अचीव थ्रू दिस नेशनल न्यूट्रिशन मिशन इज रिलीफ इन द नेचुरल कैलमिटीज. सो देयर मे बी डिफरेंट टाइप ऑफ नेचुरल डिजास्टर्स विच कम इन आवर कंट्री टाइम टू टाइम. इट मे बी द कंडीशंस ऑफ ड्रॉट्स. ठीक है, तो इन दैट सिचुएशन व्हेन द पीपल आर नॉट गेटिंग सफिशिएंट अमाउंट ऑफ फूड, सो दैट नीड शुड बी फुलफिल्ड बाय दिस मिशन. Another thing is ki we are heard one term again and again under this nutrition malnutrition, and that is what is malnutrition actually. So malnutrition is a condition that is caused by lack of essential nutrients. So jo bhi essential nutrients hamari diet mein required hote hain, agar hame wo essential nutrients nahi milte hain, then this means there is deficiency of certain important nutrients in your body. And this condition is considered as a condition of malnutrition.
So when sufficient amount of food is not available to us, this means we are going to suffer from some deficiency diseases. So according to World Health Organization, the definition of malnutrition is that it is a danger, that is a single threat to the global public health. तो कहते हैं कि एक ऐसा danger है जिससे कि आप पूरा जो globe है उसकी public health जो है इसको achieve नहीं कर सकते हैं. ठीक है, अकॉर्डिंग टू मेडल एक्सेंस मेडिकल डिक्शनरी माल न्यूट्रिशन कैन बी कंसीडर्ड एज अ फॉल्टी न्यूट्रिशन व्हेन यू आर नॉट टेकिंग अ प्रॉपर अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन. सो इट कैन ऑल्सो बी कंसीडर्ड एज अ कंडीशन ऑफ माल न्यूट्रिशन. और समटाइम्स वो कहते हैं कि उस कंडीशन को भी हम माल न्यूट्रिशन के अंदर ले लेते हैं व्हेन वी आर डूइंग ओवर इट. ठीक है, टू कंडीशंस आ जाएंगे, या तो हमें जो है जितना फूड रिक्वायर्ड है वो हमें नहीं मिल पा रहा है, या फिर वो कहता है कि ओवर ईटिंग हो रही है, हम जितना हमें लेना चाहिए उससे ज्यादा डाइट जो है ले रहे हैं. तो दैट कंडीशन कैन आल्सो बी कम अंडर फॉल्टी न्यूट्रिशन. सो इट इज आल्सो अ केस ऑफ माल न्यूट्रिशन. ठीक है, बट टाइम टू टाइम इंडिया इज फेसिंग सो मेनी चैलेंजेस. तो हियर आई हैव शोन यू सम हिस्टोरिकल अकाउंट वेयर द डेटा इज देयर कि हाउ मेनी पीपल दे आर सफरिंग फ्रॉम दिस माल न्यूट्रिशन इन आवर कंट्री. So 22% of babies, they are always born with underweight. Means the women who give birth to such type of babies, they are not getting sufficient amount of food. They belong to some poor families. Okay, 50 out of the 100 live births do not complete their full year of life. ठीक है, तो क्योंकि माल न्यूट्रिशन की कंडीशन है, फूड अवेलेबल नहीं है. तो कहते हैं कि अगर 1000 लाइव बर्थ होते हैं तो उसमें से 50 चिल्ड्रंस टू हैम की डेथ हो जाती है अर्ली स्टेजेस पे ही बिकॉज ऑफ दिस माल न्यूट्रिशन. 44% इन्फेंट जो है वो कहते हैं कि इससे फुली इम्यूनाइज हैं. द पीपल आर नॉट अवेयर अबाउट द इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स बिकॉज दे आर इलिटरेट. ठीक है, लिटरेसी इज नॉट देयर अमंग दीज पीपल्स. तो उन्हें पता ही नहीं है कि कौन से टाइम पे कौन से इंजेक्शन लगाने हैं मदर को एंड चाइल्ड को और किस तरह से उन्हें फुली इम्यूनाइज करना है. ठीक है, 42.5% ऑफ चिल्ड्रन जिनकी की एज 0 to 5 ईयर्स की है वो अंडर वेट है. जितना वेट उनको रिक्वायर्ड है वो उसे गेन नहीं कर पाते हैं बिकॉज द कंडीशन आर नॉट सुटेबल, द फूड इज नॉट अवेलेबल टू दैम, दे आर नॉट फाइनेंशियली साउंड फैमिलीज. ठीक है, बट 79% चिल्ड्रन जो है वो अनेमिक है, मतलब दे हैव वेरी लेस कंटेंट ऑफ हीमोग्लोबिन. ठीक है, ब्लड का अमाउंट जो है उनकी बॉडी में कम है बिकॉज डाइट उनकी प्रॉपर नहीं है, दे आर सफरिंग फ्रॉम माल न्यूट्रिशन. और वीमेन्स की अगर बात करें तो कहते हैं कि 36% वीमेन्स ऐसी हैं विच आर सफरिंग फ्रॉम क्रॉनिक एनर्जी डेफिशिएंसीज. एंड अमंग दीज 56.2% वीमेन्स आर एनेमिक. इट इज नॉट ओनली दोज वीमेन्स हू बिलोंग टू दिस पुअर फैमिलीज, इवन द मिडिल क्लास फैमिली वीमेन्स दे आर ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम दीज एनेमिक कंडीशंस बिकॉज दे आर बिजी इन देयर टास्क. ठीक है, जो भी उनके जॉब है उसमें वो लगी हुई है, दे आर नॉट टेकिंग प्रॉपर केयर ऑफ देयर हेल्थ. ठीक है, नॉट टेकिंग प्रॉपर अमाउंट ऑफ फूड वॉट एवर इज रिक्वायर्ड बाय देयर बॉडी. तो अगर हम अपना भी हीमोग्लोबिन चेक कर लेंगे तो मोस्ट ऑफ अस आर ऑल्सो बींग इन द कंडीशन ऑफ अनेमिया. ठीक है, बट दैट इज द थिंग कि हमारी जो कंट्री है उसके अंदर डाइट के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस नहीं किया जाता है. ठीक है, या तो हम बहुत ज्यादा ओवर ईटिंग कर रहे हैं या फिर हमारी जो डाइट है उसमें असेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो रिक्वायर्ड है वो नहीं है. अब वो कहते हैं कि व्हाट इज द कॉजेस ऑफ माल न्यूट्रिशन, व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड दिस माल न्यूट्रिशन. सो वी हैव ब्रॉडली डिवाइडेड दीज रीजंस इनटू 3 कैटेगरीज. सो देयर मे बी सम सोशल रीजन. सोशल रीजंस क्या हो सकते हैं कि मोस्ट ऑफ द पीपल, ठीक है, दे आर इलिटरेट. लिटरेसी जो है वो 100% नहीं है कंट्री में. तो पीपल्स आर नॉट अवेयर कि व्हाट शुड बी द असेंशियल न्यूट्रिएंट्स इन देयर डाइट. ठीक है, क्यों अच्छा फूड लेना उनके लिए जरूरी है, उनकी अच्छी हेल्थ के लिए जरूरी है. ठीक है, पुअर पर्सनल हाइजीनिक कंडीशंस. ठीक है बेटे, कहते हैं कि जिस तरह के एनवायरनमेंट के अंदर वो रह रहे हैं तो वहां पे जो कंडीशंस हैं वो हाइजीनिक कंडीशंस नहीं है. दे आर ऑल्सो नॉट टेकिंग केयर ऑफ देयर पर्सनल हाइजीन. Because they are not washing their hands properly, they are not taking bath every day. ठीक है, जो भी जगह पे वो रह रहे हैं क्या वो हर रोज वहां पे क्लीनलीनेस मेंटेन कर रहे हैं, सैनिटरी कंडीशंस हैं, ये सारी चीजें. ठीक है, inadequate weaning and diet. Diet is not proper, it is not appropriate. ठीक है, जो essential nutrients होने चाहिए एक balanced diet में वो उनके अंदर नहीं है.
तो जो भी उन्हें मिल रहा है वो लेते जा रहे हैं, अगर राइस है तो सिर्फ राइस खा रहे हैं, ठीक है, इधर दे आर टेकिंग चपातीज ओनली, अ स्मॉल अमाउंट ऑफ दाल इज देयर विद चपाती, ठीक है, देयर मे बी सर्टेन इकोलॉजिकल रीजन, तो समटाइम पीपल आर लिविंग इन दोस एरियाज जहां पे की लैंड बहुत फर्टाइल नहीं है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इफ यू विजिट दिस रीजन ऑफ महाराष्ट्र, तो वहां पे वो कहते हैं कि लैंड जो है वो बहुत ज्यादा फर्टाइल नहीं है कुछ रीजन के अंदर, ठीक है, तो लैंड जो है उसमें एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो है वो नहीं है, जो भी एलिमेंट्स होने चाहिए, तो वहां पे क्रॉप्स का प्रोडक्शन भी नहीं होता, या फिर अगर वो कहते हैं कि इफ देयर इज अ सफिशिएंट अमाउंट ऑफ क्रॉप प्रोडक्शन देन ड्यू टू नेचुरल डिजास्टर्स कई बार ड्रॉट आ जाते हैं, ठीक है, कई बार फ्लड्स आ जाते हैं, तो उनकी जो क्रॉप्स हैं वो खराब हो जाती है. Sanitary conditions are not properly maintained. Poor sanitation is there in so many parts of our country. ठीक है, poor food distributions. ठीक है, time to time वो है, कहते हैं कि कुछ ऐसे reasons हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा production होता है, कुछ ऐसे reasons हैं जहाँ पे food की deficiency है. And the people are not able to afford different kind of foods if they are belonging to the poverty conditions. Another thing is economical reasons are also there. ठीक है, मोस्ट ऑफ द पीपल्स इन आवर कंट्री स्टिल लिविंग बिलो द लाइन ऑफ पॉवर्टी. ठीक है, दो वी हैव कंप्लीटेड मोर देन 75 इयर्स ऑफ अवर इंडिपेंडेंस बट स्टिल द कंट्री इज नॉट अचीविंग द गोल. ऐसा नहीं है कि आज भी कंट्री में हर एक पर्सन जो है उसको अप्रोप्रिएट अमाउंट में फूड मिल रहा है. ठीक है बेटे, पीपल आर इलिटरेट, तो अनएम्प्लॉयमेंट की कंडीशन है बिकॉज द लिटरेसी इज नॉट 100%. तो सो मेनी पीपल्स दे आर फोर्स टू डू सम ऑफ द टास्क दैट आर नॉट डिजायरेबल टू देम. And they are not getting such amount of money कि उसे वो जो भी एक अच्छा food है वो अपनी family को provide कर सके. ठीक है, inaccessible health cares, though the proper health care programs are there in the clinics in the hospitals, but because the peoples are illiterate, proper awareness is not among the peoples, so उन्हें पता ही नहीं है कि health care जो है उसमें कौन कौन से immunization programs available है, कौन सी vaccination time to time करनी है, ये सारा कुछ जो है उनको मालूम भी नहीं है. ठीक है बेटे, सिम्टम्स ऑफ माल न्यूट्रिशन, हाउ कैन यू फाइंड आउट दैट अ पर्टिकुलर चाइल्ड और अ पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम माल न्यूट्रिशन, तो देयर आर सर्टेन सिम्टम्स दैट आर एसोसिएटेड विद दिस कंडीशन व्हिच इज नोन एज माल न्यूट्रिशन. तो उसमें वो कहते हैं कि जनरली व्हेन यू सी यू हैव अ फर्स्ट लुक ऑन दैट पर्सन, तो आपको पर्सन जो है उसमें बहुत ज्यादा वेट लॉस नजर आता है. Even the bones that are present inside the body is visible to your eyes. It is breathing problems बहुत ज़्यादा रहेंगी क्योंकि hemoglobin का content बहुत कम है blood के अंदर, तो इसलिए बार बार थोड़ा सा भी काम करने पे, muscular work करने पे इस तरह का जो person है उसका breathing rate fast हो जाता है hemoglobin कम होने की वजह से. तो hemoglobin कम है तो oxygen जो है that is also very less in the body. So that much amount of oxygen is not sufficient for all the metabolic activities. ठीक है, depression is there because हर दिन जो है उसके मन में एक anxiety है, एक tension है कि what I have to do for the next day so that I get a lump sum amount of food. ठीक है, तो वो food जो है उसने कैसे उसको मिलेगा, उसके लिए हर रोज उसके mind में एक depression, एक tension बनी रहती है कि कल मैं कौन सा काम करूंगा जिससे मैं दो वक्त का अपना जो खाना है उस पर अफोर्ड कर सकता हूँ. ठीक है, हायर वीकनेस टू फीलिंग कोल्ड, छोटी मोटी जो भी डिजीजेस हैं, कहते हैं क्योंकि बॉडी का इम्यून सिस्टम बहुत वीक है, प्रॉपर डाइट अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए छोटी मोटी जो भी डिजीजेस हैं, चाहे कोल्ड है, ठीक है, फीवर की कंडीशन है, तो वो बड़ी आसानी से उसकी बॉडी के अंदर हो जाती है. ठीक है, कोई अगर ही सफरिंग फ्रॉम एनी काइंड ऑफ वुंड्स और इंजुरीज, तो वुंड्स और इंजुरीज जो है उसको हील होने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है. ठीक है बेटे, उसके बाद कहते हैं कि इफ द पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम एनी काइंड ऑफ इन्फेक्शन, तो उस केस में रिकवरी जो है इन्फेक्शन की जल्दी नहीं होती इस तरह के पर्सन में बिकॉज बॉडी का इम्यून सिस्टम बहुत ज्यादा वीक है. ठीक है, और द पर्सन इज ऑल्सो लूजिंग इंटरेस्ट, एनी काइंड ऑफ इंटरेस्ट. ठीक है, उसके जीने की जो एक इच्छा है वो खत्म होती जाती है क्योंकि हर दिन जो है वो जो भी चीज चाहता है वो उसे नहीं मिल पाती है, एक डिप्रेशन की फीलिंग उसके अंदर हो जाती है एंड ही इज नॉट इंटरेस्टेड इन एनी काइंड ऑफ थिंग्स दैट गिव हिम और हर हैप्पीनेस इन लाइफ. ठीक है, स्किन जो है वो थिन होती जाती है एंड ड्राई और इन इलास्टिक कंडीशंस क्रिएट हो जाती है. ठीक है, तो वी हैव डिवाइडेड द माल न्यूट्रिशन ब्रॉडली इनटू टू टाइप्स, इट मे बी द कंडीशन ऑफ अंडर न्यूट्रिशन और इट मे बी द कंडीशन ऑफ ओवर न्यूट्रिशन. ठीक है बेटे, अंडर न्यूट्रिशन का मतलब है कि जितना अमाउंट ऑफ फूड
जो नीचे न्यूट्रिएंट्स होना चाहिए उसकी बॉडी को रिक्वायर्ड है, अगर उसको नहीं मिलता है, ठीक है, मिनिमम पॉसिबल रेंज तक भी फूड उसको नहीं मिलता है, देन द पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम सम ऑफ द प्रोटीन एनर्जी मैलन्यूट्रिशन डिजीजेस एंड दिस मे बी कवाशेकर एंड मेरास्किस एंड सम टाइम। कहते हैं कि कुछ लोग जो इनको नॉलेज ही नहीं है कि हाउ मच न्यूट्रिएंट्स दे शुड टेक एवरी डे, तो वो क्या करते जा रहे हैं, ओवर ईटिंग करते जा रहे हैं, तो ओवर न्यूट्रिशन की जो कंडीशन है दैट कैन ऑल्सो कम अंडर माल न्यूट्रिशन, बिकॉज माल न्यूट्रिशन मीन्स फॉल्टी टाइप ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है, तो उसमें अंडर न्यूट्रिशन भी आएगी एंड ओवर न्यूट्रिशन भी आएगी। अगर हम ऑब्वियसली की तरफ बढ़ रहे हैं, मोटापे की तरफ बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब वो भी एक माल न्यूट्रिशन की कंडीशन है, ठीक है बेटे। यहाँ पे हमने बताया आपको कि देर आर सर्टेन डिजीजेस विच जनरली अकर्स बिकॉज ऑफ दिस अंडर न्यूट्रिशन, so two of these diseases you have learned in your previous classes, one is kavashekar disease and another is marasmus disease, theek hai bete। kavashekar disease jo hai it is also result because if the person or a child is taking a diet that is deficient in protein, if along with the protein some other calories that are also required by the body, it is also not getting in the body, ठीक है, बॉडी के अंदर अगर नहीं जा रही है तब डिजीज हो जाती है जिसका नेम है मेरास्मस। तो कवाशेकर डिजीज जो है 6 months से 3 years की एज के अंदर देखी जाती है, मेरास्मस डिजीज जो है वो इन्फेंट्स के अंदर कॉमन होती है, 1 साल के अंदर इन्फेंट्स जो है उनमें ये डिजीज हो सकती है, ठीक है बेटे। उसके बाद कहते हैं कि फैट्स जो है वो प्रिजर्व हो जाते हैं कवाशेकर डिजीज में, मेरास्मस डिजीज में फैट्स प्रिजर्व नहीं होते हैं, ठीक है। रिब्स जो है बहुत ज्यादा प्रोमिनियंट रहेंगे मरास्मस के अंदर, पर इन कवाशेकर डिजीज द रिब्स आर नॉट वेरी मच प्रोमिनियंट, मसल वेस्टिंग होने लग जाती है, ठीक है, मसल्स जो है वो माइल्ड वेस्टेज मसल का शुरू हो जाता है एंड यहाँ पर भी सीवियर मसल वेस्टिंग इज देयर, ठीक है। द पर्सन और अ चाइल्ड हु इज सफरिंग फ्रॉम कवाशेकर, उसको भूख नहीं लगेगी, पुअर एपिटाइट कंडीशन रहती है, एंड द पर्सन हु इज सफरिंग फ्रॉम मरास्मस डिजीज, ठीक है, उसको हमेशा जो है द पर्सन इज एक्टिंग एज अ वोरेशियस फीडर। उसके बाद देखिए द पर्सन सफरिंग फ्रॉम कवाशेकर इट ऑलवेज रिक्वायर्ड एन एडिक्वेट अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स, बट द चाइल्ड हु इज सफरिंग फ्रॉम मरास्मस, ठीक है, ही नीड्स एडिक्वेट अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स ऑल्सो, फैट्स एंड सम अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। वॉट इज द इफेक्ट ऑफ माल न्यूट्रिशन, तो देखो माल न्यूट्रिशन जो है उसके बॉडी पे क्या क्या इफेक्ट पड़ते हैं, तो वन कंडीशन इज कि स्टारवेशन की फीलिंग रहती है हमेशा पर्सन के अंदर, ठीक है, पुअर डाइट जो है इस तरह के पर्सन की रहेगी, बॉडी जो है उसके अंदर एब्जॉर्प्शन नहीं होता है प्रॉपर अमाउंट से विटामिन्स का मिनरल्स का, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो डैमेज होने शुरू हो जाता है बिकॉज जितना अमाउंट रिक्वायर्ड है डाइट का वो बॉडी में जा ही नहीं रहा है डाइजेशन के लिए, ठीक है। पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम डिफरेंट काइंड ऑफ इन्फेक्शंस एंड इन्फेक्शंस विल टेक अ लॉन्गर टाइम टू हील, ठीक है, बहुत सारी छोटी मोटी इन्फेक्शंस जो है वो पर्सन के अंदर हो जाएंगी क्योंकि वो डाइट डेफिशिएंस है, ठीक है, डेफिशिएंसी की कंडीशन है, इम्यून सिस्टम वीक है, हीमोग्लोबिन कंटेंट कम है, तो इन्फेक्शंस हो जाएंगी और इस तरह का पर्सन जो है बिकॉज ही इज नॉट एबल टू डू द अमाउंट ऑफ वर्क ही एक्चुअली वॉन्ट टू, तो ऐसे कंडीशन में वो एक अल्कोहल एडिक्ट बन सकता है, ठीक है। हाउ कैन यू प्रिवेंट द कंडीशन ऑफ माल न्यूट्रिशन, तो उसमें उसने बताया है कि वी शुड प्रोवाइड प्रॉपर अवेयरनेस अबाउट द न्यूट्रिशन एजुकेशन, ठीक है, वी शुड गो अमंग दीज पीपल हु आर लिविंग इन पुअर हाइजेनिक कंडीशन सैनिटरी कंडीशन एंड वी शुड टेल देम कि हमें जो है कौन कौन से एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो है वो फूड में रिक्वायर्ड है और उनके अंदर ही अवेयरनेस होनी चाहिए न्यूट्रिशन एजुकेशन को लेकर, ठीक है बेटे। मदर्स जो है उनको गाइड किया जाना चाहिए कि दे शुड गिव कंटीन्यूअस फीड टू देयर न्यू बॉर्न चिल्ड्रन बिकॉज यू नो दैट द मिल्क विच कम्स फ्रॉम द मेमोरी ग्लैंड ऑफ द मदर फॉर द फर्स्ट टाइम विच इज नोन एज कोलेस्ट्रॉम, इट इज रिच इन एंटीबॉडीज और वो एंटीबॉडीज जो है वो इन्फेंट या चाइल्ड के अंदर जाना जरूरी है, तो मदर को नॉलेज होनी चाहिए कि कॉन्टीन्यूअस ब्रीडिंग जो ब्रेस्ट फीडिंग है वो क्यों जरूरी, ठीक है बेटे। थर्ड पॉइंट है कि स्टार्ट ईटिंग सॉलिड फूड व्हेन ही इज अबाउट 4 to 6 months ओल्ड, जब चाइल्ड की एज जो है वो 4 to 6 months की हो गई है तो उसको मिल्क के अलावा जो है सॉलिड फूड जो है वो दिया जाना चाहिए ताकि एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स उसे मिल सके, ठीक है। गुड फूड इज अ मिक्स्ड फूड, ऐसा नहीं है कि कोई प्रॉपर
टाइप का फूड ही हम ले रहे हैं, कई तरह का फूड जो है उसको मिक्स करके जो है विश्व के, सो दैट ऑल द एसेंशियल विटामिंस एंड मिनरल्स शुड बी देयर इन द फूड. देन अ यंग चाइल्ड नीड एटलीस्ट 4 meals a day. एक दिन के अंदर 4 बार जो है जो यंग चाइल्ड है उसको फूड दिया जाना चाहिए, उसको मील जो है वो अवेलेबल होना चाहिए. और कहते हैं कि दोज चिल्ड्रन हु आर स्टिल गेटिंग दिस ब्रेस्ट फीडिंग अप टू 3 years, तो दिस कंडीशन शुड बी अवॉइडेड. 3 साल का जब बच्चा हो गया उसके बाद ब्रेस्ट फीडिंग जो है वो मदर को बंद कर देनी चाहिए. ठीक है, नाउ व्हाट इज द सुटेबल ऑप्शन दैट हाउ कैन बी ओवरकम दिस सिचुएशन ऑफ माल न्यूट्रिशन. तो यहाँ पर उसने आपको बताया है कि माल न्यूट्रिशन की जो कंडीशन है उसको कैसे ओवरकम किया जा सकता है. तो बैलेंस डाइट इज द एप्रोप्रिएट ऑप्शन हियर. सो व्हाट डू यू मीन बाय द टर्म बैलेंस डाइट? यू हैव लर्नड इन योर प्रीवियस क्लासेस. अ बैलेंस डाइट मीन्स गेटिंग द राइट टाइप एंड अमाउंट ऑफ फूड एंड ड्रिंक्स दैट सप्लाई यू न्यूट्रिशन एंड एनर्जी. And why it is required? Because it maintains your body cells, your tissues, organs, and it also support growth and development in your body. तो कहते हैं कि balanced diet में वो सारे तरह के food और drinks आ जाती हैं, जिसमें सारे essential nutrients present हैं, और ये आपके body में numerous tasks perform करते हैं, आपके body में new cells को maintain करते हैं, new tissues जो हैं उनको मेंटेन करते हैं, उनका repair करते हैं, maintenance करते हैं, और आपकी body जो है उसमें growth and development करते हैं. ठीक है, तो बैलेंस डाइट जो है उसमें जितनी कैलोरीज जो आप लेके जाते हैं उतनी कैलोरीज आपकी बॉडी में अच्छे से डाइजेस्ट हो जाती हैं, तो कैलोरीज इन एंड कैलोरीज आउट की कंडीशन जो है वो सेम रहती है. ठीक है, तो हियर आई हैव रिटन अनदर डेफिनेशन दैट अ डाइट दैट कंटेन्स एडिक्वेट अमाउंट ऑफ ऑल द एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स रिक्वायर्ड फॉर हेल्दी ग्रोथ एंड एक्टिविटी दैट कम्स अंडर बैलेंस डाइट. ठीक है बेटे, सारे के सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स उसमें प्रेजेंट हैं, विटामिन्स भी हैं, मिनरल्स भी हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन्स, व्हाटएवर इज रिक्वायर्ड बाय योर बॉडी इन प्रॉपर अमाउंट दैट शुड बी देयर इन द डाइट. और इससे वो कहता है कि आपकी बॉडी जो है इसमें हेल्दी ग्रोथ और जो है मेंटेनेंस होता है और आप जो है फ्री रहते हैं फ्रॉम कंडीशंस ऑफ डिजीज. ठीक है, तो एक बैलेंस डाइट जो है इसमें सफिशियंट अमाउंट में फाइबर भी रिक्वायर्ड है अलॉन्ग विद द न्यूट्रिएंट्स, ताकि आप एक गुड हेल्थ कंडीशन जो है उसको अचीव कर सकें. और फूड जो है वो आपको एप्रोप्रिएट अमाउंट में एनर्जी देते हैं. और इसके अलावा कहते हैं कि सफिशियंट अमाउंट ऑफ वाटर इज आल्सो रिक्वायर्ड अलोंग विद द फूड. फूड के साथ साथ जो है प्रॉपर अमाउंट ऑफ वाटर भी रिक्वायर्ड है. जैसे एक हेल्दी पर्सन जो है उसने 1 day के अंदर 14 glasses वाटर उसको रिक्वायर्ड है, पर हम मुश्किल से 5 to 6 glasses वाटर जो है वो भी बड़ी मुश्किल से लेते हैं, पर 14 glasses वाटर की हमें रिक्वायर्ड है. ठीक है बेटे, तो एक बैलेंस डाइट जो है उसमें ये सारी चीजें आ जाती हैं, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स आ जाती हैं, सफिशियंट अमाउंट ऑफ फाइबर आ जाता है, और बहुत सारा अमाउंट में हमें वाटर जो है उसकी भी रिक्वायरमेंट है, ताकि डिहाइड्रेशन की कंडीशंस जो है उनको ओवरकम किया जा सके. तो हियर आई एम शोइंग यू अ कंप्लीट थाली दैट कंटेन्स द बैलेंस डाइट. ठीक है, तो इतना फूड जो है ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में सारा फूड लेना है, पर वो कहते हैं कि दिस amount of food is required. It should contain sufficient amount of rice along with dahi and theek hai, so many sources of proteins, dal, then sabjis there and some wo kehte hai ki mishthan jo hai wo bhi hona chahiye, theek hai, sugar ka content bhi hona chahiye along with salad and roti also. So why is a balanced diet important? Balanced diet jo hai wo kyun important hai aapki body ke liye? So it is considered essential for a healthy body. क्योंकि ये माना जाता है कि हेल्दी बॉडी जो है उसमें, ठीक है, अगर आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी तो आपका माइंड भी हेल्दी है, और आपका माइंड हेल्दी है तो दिस मींस यू आर फ्री फ्रॉम एनी काइंड ऑफ डिप्रेशन, एंजाइटी, ठीक है, जो भी आपके मन में नेगेटिव फीलिंग्स आती हैं उससे आप फ्री रहते हैं. एंड व्हेन यू आर हैप्पी तो दिस मींस योर बॉडी इज ऑल्सो बिहेविंग वेल. बैलेंस डाइट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट टू मेंटेन गुड हेल्थ एंड इन दिस वे यू कैन ऑल्सो अचीव द हेल्थीबल बॉडी वेट. ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि एक ही तरह का फूड जो है अगर आप हर रोज लेते रहते हैं तो उससे आपकी अच्छी हेल्थ जो है वो अचीव हो पाती है. द फूड शुड बी कंटेन्स एप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, देन फैट्स और अलोंग विद द फाइबर सब्सटेंसेस शुड बी देयर इन योर फूड. ठीक है, तो विटामिन्स का कंटेंट प्रॉपर होना चाहिए, मिनरल्स का कंटेंट प्रॉपर होना चाहिए. तो हियर आई एम शोइंग यू अ चार्ट जिसमें उसने ये आपको बताया हुआ है कि एक एडल्ट इंडियन जो है उसको बैलेंस डाइट में पर्टिकुलर जो सोर्सेस हैं विटामिन्स के या
न्यूट्रिएंट्स के वो कितने रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो पर्सन में भी आर वेजिटेरियन और इट में भी आर नॉन वेजिटेरियन, तो सीरियल्स कितने रिक्वायर्ड है एक वेजिटेरियन पर्सन के लिए, 475 ग्राम्स ऑल्सो अलॉन्ग विद द नॉन वेजिटेरियन, ठीक है बेटे। पल्सेस जो है 80 और 65 का रेशो रहेगा ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और वेजिटेरियन पर्सन जो है इसमें 125 रहेंगी एंड फॉर नॉन वेज वाले पर्सन के लिए 25 रहेंगी, ठीक है। इसके अलावा रूट्स एंड ट्यूबर्स भी लेने हैं, देन अदर वेजिटेबल्स भी रिक्वायर्ड हैं। एज यू नो दैट वेजिटेरियंस जो हैं वो मिल्क लेंगे, फैट्स एंड ऑयल्स लेंगे, बट दे आर नॉट ईटिंग दिस फिश, ईट मीट एंड एग्स, सो इनकी क्वांटिटी उनके अंदर कम रहेगी। तो अगर वो कहते हैं कि वो मीट फिश या एग्स नहीं ले रहे हैं जो प्रोटीन्स के अच्छे सोर्स हैं, देन दे शुड टेक सच टाइप ऑफ वेजिटेबल जैसे कि सोयाबीन्स लेंगे, लेग्यूम्स लेंगे, ठीक है, स्प्राउटेड फॉर्म में, जिससे कि ये वाली डेफिशिएंसी जो है उनकी ओवरकम हो सके। तो दिस इज अ कंप्लीट चार्ट, वी शुड टेक केयर कि कौन से न्यूट्रिएंट्स हमें टाइम टू टाइम लेने हैं। तो हियर आई एम शोइंग यू द पिक्चर ऑफ ए स्कीम दैट इज रिसेंटली इंट्रोड्यूस्ड इन आवर गवर्नमेंट स्कूल्स एंड इट इज अ मिशन व्हिच बिकम सक्सेसफुल विद द हेल्प ऑफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन अलॉन्ग विद दिस the different branches of this World Health Organization is providing fund for this scheme, ठीक है। तो under the Sarv Shiksha Abhiyan, ठीक है, you have heard about these schemes that is generally working in our country, तो उसके अंदर एक scheme है जिसका नाम है midday meal scheme, तो government schools जो है उसके अंदर ये जो scheme है उसको introduce किया गया है। तो what is the primary objective of this scheme, तो here they want to eradicate extreme poverty and hunger among children, particularly those who belong to economically disadvantaged group, so that they can improve their nutritional and health status. ठीक है, उनका ये मानना है कि अगर जो students हैं वो भूखे होंगे, they are suffering from malnutrition, तो their mind will not be healthy and they are not able to grasp the things. तो इसलिए उन्होंने कहा है कि children जो हैं उनका at least जो lunch का time है उस समय उनको मील जो है वो प्रोवाइड किया जाना चाहिए, ताकि उसमें जो हंगर की कंडीशन है उसका अवॉइड किया जा सके। तो ऐसे चिल्ड्रन जो पुअर फैमिली से आ रहे हैं, दे आर सफरिंग फ्रॉम पॉवर्टी, उनको मिड डे मील जो है वो दिया जाना चाहिए। व्हाट आर द अदर ऑब्जेक्टिव्स द गवर्नमेंट वांट टू अचीव थ्रू दिस स्कीम, तो कहते हैं कि देर आर सो मेनी ऑब्जेक्टिव्स विच कैन बी फुलफिल्ड बाय दिस स्कीम, दैट इज अचीविंग यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, ठीक है। अगर बच्चों को ये एक मतलब उनके माइंड में आएगा कि हमें दोपहर में आफ्टरनून में हमें लंच मिलना है, तो वो ज्यादा से ज्यादा स्कूल आएंगे, तो प्राइमरी एजुकेशन हर एक चिल्ड्रन जो है वो ले पाएगा, क्योंकि उन्हें मोटिवेट किया जा सकता है और एजुकेशन के लिए ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स जो हैं वो इनरोल होंगे स्कूल के अंदर, और स्कूल्स में से जो ड्रॉप आउट स्टूडेंट्स हैं उनका नंबर कम हो जाएगा एंड उनके अंदर इंटरेस्ट बढ़ेगा एजुकेशन के लिए, ठीक है। बट एक चाइल्ड जो है उसके अंदर मोर्टिलिटी जो है, चाइल्ड मोर्टिलिटी रेट जो है उसको रिड्यूस किया जा सकता है बिकॉज ऑफ हंगर, बहुत सारे बच्चों की डेथ हो जाती है हर साल, तो उसको अवॉइड किया जा सकता है। माल न्यूट्रिशन जो है चाइल्ड में, उसको अवॉइड किया जा सकता है। और इसके अलावा कहते हैं कि बहुत सारी डिजीजेस हैं जो माल न्यूट्रिशन की वजह से होती है, प्रोटीन एनर्जी डेफिशिएंसी डिजीजेस, तो उनको ओवरकम कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए स्टूडेंट्स जो है उनको, उनके अंदर जो जेंडर गैप है एजुकेशन को लेकर कि बॉयज ने स्कूल जाना है गर्ल्स ने नहीं जाना है, ये तरह की जो फीलिंग है वो उनमें से रिड्यूस की जा सकती है। स्टूडेंट्स जो है उनमें सोशल वैल्यूज डेवलप होती है व्हेन दे सिट टुगेदर टू टेक देयर लंच, ठीक है। उनके अंदर जो कास्ट को लेके एक भेदभाव है वो एकदम से खत्म हो जाता है, ठीक है। तो उनके अंदर जो है एक इक्वालिटी की फीलिंग डेवलप होती है कि वी ऑल बिलोंग टू अ कॉमन कंट्री एंड दैट इज इंडिया, and the mind of the child is free from any kind of caste, religion, ये वाले सारे जो issues हैं वो खत्म होते हैं। तो एक यू कह सकते हैं कि universal brotherhood की feeling जो है उनके अंदर develop होती है, ठीक है बेटे। तो time to time Indian government जो है उसने बहुत सारे nutritional programs जो हैं उनको time to time start किया। In the year 1963, Ministry of Rural Development has started one program that is Applied Nutrition Program. Then Ministry of Social Welfare जो है उसने बहुत सारे programs जो है उन्हें start किया। These are Integrated Child Development Service Scheme and Special Nutrition Program in the year 1970-71. Then Balwadi Nutrition Program in the year 1970. सभी का aim यही था कि child जो है उसको माल न्यूट्रिशन से फ्री करवाना है, child जो है उसका mind जो है वो healthy होना चाहिए, उसकी body healthy होगी तभी mind healthy होगा।
ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर जो है उसने भी नेशनल न्यूट्रिशन एनीमिया और प्रोफिलेक्सिस प्रोग्राम, द नेशनल आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर कंट्रोल प्रोग्राम, द नेशनल प्रोफिलेक्सिस प्रोग्राम फॉर प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस ड्यू टू विटामिन ए डेफिशिएंसी, ठीक है, तो मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रंस दे आर द एनेमिक चिल्ड्रंस। तो आपने देखा है कि स्कूल्स के अंदर विटामिन ए के टैबलेट्स जो है वो चिल्ड्रंस को दी जाती है टाइम टू टाइम, वॉर्म से रिलेटेड टैबलेट्स दी जाती है, तो दीज आर ऑल कम अंडर दिस स्कीम्स, ठीक है, नेशनल चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम्स। तो हियर वी हैव वन वेरी फेमस कोटेशन कि स्वस्थ संतुलित हो आहार तो एनर्जी दे शरीर को अपार, ठीक है, अगर हम चाहते हैं कि हमारी बॉडी जो है उसमें प्रॉपर अमाउंट में एनर्जी रहे, हमारा जो माइंड है वो फ्री हो टेंशन से एंजाइटी से, तो उसके लिए हमें जो है स्वस्थ संतुलित आहार लेने की जरूरत है। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए प्राइम मिनिस्टर हैज इंट्रोड्यूस्ड दिस स्कीम। So this is all about this nutrition mission, ठीक है, पोषण माँ, and thank you all of you। हाँ जी बेटे, समझ आ गया बेटे सब कुछ? Yes ma'am। Okay बेटे, thank you so much। चलो ठीक है बेटे, अब हमने आश्रम जाना है तो we have to end the meeting now। Okay, thank you, have a nice day।